एसिफाइल कफ सिरप और एसिफाइल 1 to 5 सिरप में क्या फर्क होता है? अमूमी तौर पे ये दोनों सिरप खांसी को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, लेकिन हमने ये जानना है कि इन दोनों में से कौन सा सिरप ज्यादा मौसर तरीके से खांसी को कंट्रोल करता है। एसिफाइल कफ सिरप में बुनियादी तौर पे दो ड्रग्स होती हैं, एक एसिफाइलिन और दूसरी डाइफेनहाइड्रामीन। एसिफाइलिन जो ड्रग है ये ब्रोंकोडायलेटर है, यानी ये छाती के अंदर हवा की नालियों को खुला करती है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। जबकि दूसरी ड्रग होती है इसमें डाइफेनहाइड्रामीन। वैसे तो डाइफेनहाइड्रामीन एक एंटीहिस्टामीन है, एंटी एलर्जिक ड्रग है, लेकिन इसके कुछ एक्स्ट्रा इफेक्ट्स होते हैं। उनमें जो पहला इफेक्ट है जो इम्पोर्टेंट है इस सिनेरियो में, वो इसका एंटी मस्केनिक इफेक्ट है। ये अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में और सांस के बाकी रास्तों में ये सिक्रीशंस को कम करता है, जिससे छाती की जकड़न बेहतर होती है। और दूसरा इस डाइफेनाइड्रामीन का काम ये होता है कि ये सेंट्रली ब्रेन में जाके वहां से कफ सेंटर को सुप्रेस करती है और खांसी को रोकती है। तो ये एसिफाइल कफ सिरप खुश्क खांसी, सीने की जकड़न और सांस को बेहतर करता है। इसके अलावा ये बलगम को कम करता है और डाइफेनहाइड्रामीन का एक तीसरा इफेक्ट होता है कि उससे नींद भी बेहतर आती है, क्योंकि ये ड्रोजीनेस करता है। तो इस सिरप के इस्तेमाल से रात को नींद भी आती है। तो इस चीज को आपने ध्यान में रखना है कि एसिफाइल कफ सिरप को जब आप खांसी के लिए इस्तेमाल कर रहे हो, तो इसे आप मॉर्निंग में या जब आपने कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जाना हो उस वक्त आपने इसको इस्तेमाल करने से परहेज करना है, ताकि आपको हाई एक्टिविटी वाले कामों के दौरान आपको नींद वगैरह ना आए। अदरवाइज ये खुश्क खांसी को बहुत बेहतर कंट्रोल करता है। दूसरा सिरप होता है हमारे पास एसिफाइल 1 to 5 सिरप। इसमें सिर्फ एसिफाइलिन होता है, जो कि मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ कि ये एक ब्रोंकोडायलेटर है। सीने के अंदर सांस की नालियों को खुला करता है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। ये डायरेक्टली खुश्क खांसी को कंट्रोल नहीं करता। हाँ, अलबत्ता चूंकि हवा की नालियों को ये खोल देता है, जिससे सीने की जकड़न बेहतर होती है और सांस भी थोड़ा बेहतर हो जाता है। इसका एक इजाफी इफेक्ट ये भी आप कह सकते हैं कि ये एज एक्सपेक्टोरेंट भी काम करता है, बलगम को निकालने में आसानी पैदा करता है। तो ये इन दोनों सिरप में बुनियादी फर्क थे कि इनमें से किस सिरप को हम बेहतर अंदाज में या प्रेफरेबल वे में हम खुश्क खांसी को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं।